A very lovely good morning to all. Welcome in our English grammar class. Students, today we will do our chapter number 10 of our grammar book. In this, we will learn where we will use this, that, these and those. The things which are near to us, we use for this lagate hum unke liye. Jaise, this is a pencil. This is a table. This is a whiteboard. And this is a duster. Like this, we use this. और जो चीज़ हमसे दूर है, the things which are far away from us, we use that. उनके लिए हम क्या लगाते हैं? That. Like, that is a door. क्या बोलेंगे हम जिसको हम टच नहीं कर सकते हैं? That is a door. That is a fan. Okay, like this. Okay. Now, this is for singular. ये हमने किसके लिए किया था? Singular. और सिंगुलर के साथ क्या लगता है? दिस और दैट के साथ में इज. व्हाट वी यूज? दिस एंड दैट इज. दिस इज अ पेंसिल, दैट इज अ डोर, लाइक दिस. नाउ वी विल सी वेयर वी यूज दीज एंड दोज. द थिंग्स विच आर नियर अस, वी यूज दीज. लाइक हियर, दीज आर पेंस. व्हाट आर दीज? दीज आर पेंस. एंड दोज आर बुक्स. व्हाट आर दोज? Those are books. Okay, like this. Which are far away from us, we use those for that. Like those. And we use are with these and those. Plural hai ye. Inke liye hum kya lagayenge? These or those ke liye kya lagega? Are. This and that is. Okay, students. Okay, students. Now we will use it here. Like, I have made a apple here. जो चीज़ पास में ही होगी उसके लिए हम क्या लगाते हैं? दिस. दिस इज एन एप्पल. दिस इज एन एप्पल. ओके. नाउ जो चीज़ दूर होगी, जैसे यहाँ पे हमने एक ट्री बना दिया, तो इट इज फार अवे. तो हम क्या बोलेंगे? दैट इज अ ट्री. व्हाट वी विल यूज? दैट इज अ ट्री. तो उसके लिए हमने क्या लगाया? दैट. ओके, दैट इज अ ट्री. नाउ वी विल यूज, विल मेक अ कैट हियर. सी हियर, वी विल ड्रॉ इट. नाउ दिस इज अ कैट. व्हाट इज दिस? दिस, सॉरी, दीज आर कैट्स. वी विल ड्रॉ टू कैट्स. Now, these are cats. What we will say? These are cats. And we will write here also. Okay. Now, we will draw here balls. Like this. Now, what we will write here? Those are balls. दूर हैं ये. Those are balls. Okay, students, like this. These and those are, and this and that is. Okay, now we will do this in our book. Okay, better. Now we will do this in book. Use of this, that, these and those. Use of this and that. This we use when the things are near us, and that is used when the things are far away from us. For example, this boy is saying, this is my car, because it is lying near him. And in this, this boy is saying, that is my jeep, because it is lying far away. Okay, now use of these and those. These is used to point many objects that are kept near. More than one objects are lying near. तो उसको क्या use करेंगे? These, like this. These are my books. What this boy is saying?
these are my books. Now those is used to point many objects that are kept far off. जो चीज़ दूर पड़ी हुई हो और ज़्यादा हैं तो उसके लिए क्या यूज़ होगा, those. Now this girl is saying those are my flowers. तो flowers are many, तो she has used those. Okay students. Okay, now exercise one. Here look at the picture given below and tick the correct option to complete the sentence. ठीक है, इनमें से क्या सही है, जो पिक्चर है उसके अकॉर्डिंग उसके ऊपर हमने टिक करना है. लाइक मैनी ग्रेप्स आर देयर, तो दीज और दैट ग्रेप्स आर स्वीट. क्या यूज़ होगा यहाँ पे, दीज. ये ऑलरेडी एग्जांपल दिया हुआ है. नाउ गिव मी दैट और दीज चेयर, तो चेयर वन है तो इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, और वो फार अवे भी है, दैट. ठीक है, नाउ गिव मी दिस और दोज पेन, पेन इज वन तो व्हाट वी विल यूज़ फॉर इट, दिस. नाउ दीज और दैट बॉयज आर माय फ्रेंड्स, बॉयज ज़्यादा है ना, माय फ्रेंड्स एंड बॉयज, तो हम इसके लिए क्या यूज़ करेंगे, दीज. नेक्स्ट इज दिस और दोज लेटर वॉज रिटन बाय माय सिस्टर, तो लेटर इज वन, उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, दिस. नाउ नेक्स्ट वन, दिस और दीज इज माई पिंक फ्रॉक, दिस सिंगल है और दिस इज माई पिंक फ्रॉक. नेक्स्ट पिक अप दैट और दीज बॉक्स, सिंगल है तो हम दैट के ऊपर टिक करेंगे. नेक्स्ट इज दोज और दिस आर माई बुक्स, बुक्स आर मैनी तो वी विल पुट टिक मार्क ऑन दोज. दोज और दोज के साथ क्या यूज हो रखा है, आर. दोज आर माई बुक्स. ओके स्टूडेंट्स, नाउ विल रीड दिस. लुक एट दिस और दैट एरोप्लेन, एरोप्लेन हमसे दूरी होता है तो हम क्या लगाएंगे, दैट. लुक एट दैट एरोप्लेन. नेक्स्ट इज दैट और दोज इज माई पेट डॉग, दैट और दोज, दोज दैट सिंगल है ये डॉग तो हम व्हाट वी विल यूज हियर, दैट. दैट इज माई पेट डॉग. नाउ दिस और दोज इज माई रूम, दिस, दिस इज माई रूम, सिंगल है ये. नाउ लुक एट दीज और दैट क्लॉक, क्लॉक सिंगल है, वट वी विल यूज हियर, दैट. गो एंड ओपन दिस और दैट डोर, गो एंड ओपन दैट डोर. ओके, नेक्स्ट वन इज दीज और दोज चिल्ड्रन आर प्लेइंग देयर, देयर दे आर प्लेइंग तो दैट मीन्स दोज, those children are playing there. Now next one is this or that is my watch, watch is in his hand so what he will say, this, this is my watch. Okay students, now you have to do practice also and you have to complete this. Okay, thank you.